सो ही गाइस, कैसे आप सब। मेरा नाम है सनी, टेक्निकल साइड चैनल में आपका भी स्वागत है। गाइस दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास सैमसंग का कोई भी स्मार्टफोन है और आप उसमें परेशान है कि उसमें साउंड नहीं आ रहा, फोन में आवाज बिल्कुल नहीं आ रहा, जब भी मैं कोई ऑडियो वीडियो देखता हूं सुनता हूं तो उसमें वॉल्यूम की बहुत ज्यादा दिक्कत आती है, बहुत हल्की आवाज आती है, तो प्लीज वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको स्पेशली सैमसंग के फोन में मैं आपको ये टिप्स के बारे में बताने वाला हूं। अगर आपके फोन में साउंड की कोई दिक्कत आती है, वॉल्यूम अप नहीं हो रहा, वॉल्यूम काफी डाउन है, बिल्कुल भी आवाज आपको सुनाई नहीं दे रहा, तो उसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो सिंपली गाइस, आपको करना क्या होगा, आपको जाना है फोन की मेन सेटिंग में। आपको सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा साउंड्स एंड वाइब्रेशन का, आपको इसमें क्लिक कर लेना है। जैसे आप इसमें क्लिक करोगे फाइनली कुछ ऐसा पेज ओपन होकर आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा सिस्टम साउंड का, आपको इसमें क्लिक कर लेना है। और जैसे आप इसमें क्लिक करोगे तो मेक श्योर करना ये सारे वॉल्यूम आपका ऑन होना चाहिए। टच इंट्रैक्शंस, डायलिंग कीपैड, सैमसंग कीबोर्ड, चार्जिंग, स्क्रीन लॉक एंड अनलॉक, ये सारे ऑप्शन आपका ऑन होना चाहिए। और जो सिस्टम साउंड है वो भी आपका 100% होना चाहिए, तभी जाके आपके फोन में साउंड की दिक्कत कभी नहीं आएगी। ठीक है, सबसे पहला सेकंड ये सबसे पहली सेटिंग आपने ये कर लिया। अब आपको यहां से आ जाना बैक। इसके बाद एक ऑप्शन आपको मिलता है वॉल्यूम का। ठीक है, वॉल्यूम मतलब आवाज का, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। और जैसे आप इसमें क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा रिंगटोन की वॉल्यूम काफी कम है, यानी कि अगर किसी का फोन मेरे फोन में आता है तो मुझे रिंगटोन बहुत ही हल्का सुनाई देगा, हो सकता है मुझे पता भी ना चले। तो आपको यहाँ से कम बढ़ती अपने अकॉर्डिंग कर लेना है, जितना भी आप कर लोगे उतना तेज साउंड आपको सुनाई देगा। इसके बाद आता है मीडिया वाला ऑप्शन। मीडिया में क्या होता है, जब भी हम ऑडियो वीडियो देखते हैं सुनते हैं तो उस केस में आवाज कितना कम बढ़ती आता है, आप यहां से घटा बढ़ा सकते हैं। ठीक है, हो सकता है इसमें आवाज आपका कम हो और आप जब भी ऑडियो वीडियो देख रहे हो या सुन रहे हो तो आपको आवाज उतना तेज ना सुनाई दे, तो मेक श्योर करना कि आपको मीडिया वाला साउंड कम बढ़ती कर लेना है अपने हिसाब से। अगर आपको कम है तो उससे बढ़ा लेना है, और अगर ज्यादा है तो उसे आप कम भी कर सकते हो। नोटिफिकेशन टोन यहाँ पे 100% है, सिस्टम का टोन 100% है। एआई का जो साउंड है उसको भी आपको 100% कर लेना, ताकि एआई का कोई भी काम हो तो आपको यहाँ पे 100% वॉइस आपको सुनाई दे। तो इतने सारे सेटिंग्स को आपको इनेबल करके रख लेना है। फिर इसके बाद आ जाना है यहाँ से बैक। अब आपको एक चीज और करना है यहाँ पे, ठीक है, साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स में आपको जाना है। यहाँ पे जाने के बाद डॉल्बी एटमॉस वाला जो ऑप्शन है इसे आपको हमेशा इनेबल करके रख लेना है। ठीक है गाइस, इक्वलाइजर में आप जाओगे तो आप यहाँ से मनपसंद पसंदीदा आप यहाँ से बेस, आवाज, डायनेमिक, मतलब आप अपने हिसाब से आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। वैसे मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट एंड वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन है आपको मिलता है अडैप्ट साउंड। ठीक है, यहाँ पे मैंने ओवर 60 ईयर ओल्ड पे इनेबल करके रखा हुआ है, यानी कि 60 साल से जो ज्यादा एज के पर्सन होते हैं उसको थोड़ा तेज सुनने की आदत होती है, तो उसके हिसाब से मैंने इस ऑप्शन को इनेबल करके रखा हुआ है कि आपको साउंड कितना तेज और सुनाई देगा। तो इसमें आपको मैंने ऑन करके रखा हुआ है, तो आपको भी इसमें ऑन करके रख देना है। इतना करने के बाद अब सारा सेटिंग आपका हो चुका है। आप इसके बाद आपके फोन में कभी भी साउंड से दिक्कत नहीं आएगी, कभी भी आप ये नहीं कहोगे मेरे फोन में आवाज नहीं आ रहा, या किसी का फोन आता है तो मुझे पता नहीं चलता, या मैं ऑडियो वीडियो देखता हूं सुनता हूं तो मुझे उतना मजा नहीं आता। इन सारी सेटिंग्स करने के बाद आपके फोन में ये सारी दिक्कत परेशानी कभी नहीं आएगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की थोड़ा सा आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर देना।